पानी याद रख सकता है। जो चीज़ तुम बोलते हो, क्या पानी उससे फील करता है? साइंटिस्ट्स ने एक इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट किया। 2 ग्लास पानी लिया गया। एक के ग्लास को रोज प्यार से वर्ड्स बोले गए, जैसे थैंक यू, यू आर गुड। दूसरे ग्लास को नेगेटिव वर्ड्स बोले गए, जैसे आई हेट यू, यू आर बैड। कुछ दिन बाद जब पानी को फ्रीज किया गया तो दोनों के क्रिस्टल शेप्स बिल्कुल अलग थे। पॉजिटिव पानी के क्रिस्टल्स सुंदर और परफेक्ट थे, नेगेटिव पानी के क्रिस्टल्स अजीब और टूटे हुए थे। नेचर हमें सिखाता है, तुम्हारी एनर्जी और वर्ड्स हर चीज पर असर डालते हैं, इसलिए हमेशा पॉजिटिव बोलो।